हेलो दोस्तों, जब भी आप अपने मोबाइल में टाइपिंग करते हैं तो वो हमेशा इंग्लिश में ही होती है। हमारे सामने इंग्लिश में लिखने के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं होता। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आप अपने मोबाइल से ही बहुत ही आसानी से हिंदी में टाइपिंग कर सकते हैं। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने मोबाइल से हिंदी में टाइपिंग कर सकते हैं, वो भी बहुत आसानी से। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको जाना है गूगल प्ले स्टोर पर और यहाँ पर सर्च करना है गूगल इंडिक कीबोर्ड। अब आपके सामने ये एप्लीकेशन आता है, आपको इसको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। जैसे कि हम पहले से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर चुके हैं। अब हम चलिए इस अपने व्हाट्सएप पर या किसी भी जगह जहाँ पर आप टाइपिंग कर सकते हो वहाँ पर चलते हैं। ऐप को इंस्टॉल करने के बाद आपका जो कीबोर्ड है उसका इंटरफेस आपको कुछ ऐसा नज़र आता है। यहाँ पर आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको बहुत सारी लैंग्वेजेस मिल जाती हैं। यहाँ पर आपको जौन सी भी लैंग्वेज में लिखना है, फॉर एग्जांपल असमी है, बंगाली है, गुजराती है, हिंदी, कन्नड़, मलयालम, मराठी, उड़ी, पंजाबी, तमिल, तेलुगु। तो हम यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट कर लेते हैं, उसको ओके कर देते हैं। अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आता है। अब यहाँ पर आप हिंदी में लिख पाएंगे। फॉर एग्जांपल इसमें 3 ऑप्शन दिए गए हैं। सबसे पहला ऑप्शन की बात करें तो वो कुछ इस तरीके से है। अब यहाँ पर आपको इंग्लिश में लिखना है और आपका जो लिखा हुआ टेक्स्ट है वो अपने आप हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे कि हम यहाँ पर लिखते हैं कि आपका नाम क्या है। तो देखिए हमने इसको इंग्लिश में लिखा है लेकिन ये हिंदी में कन्वर्ट हो गया। फॉर एग्ज़ाम्पल आपको हिंदी लिखनी है लेकिन इंग्लिश में लिखनी है। जैसे कि हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि आप KAH कहाँ SACHO हो। तो देखिए हम इंग्लिश में लिख रहे हैं लेकिन वो कन्वर्ट होके हिंदी हो जा रहा है। इसी के साथ आपको यहाँ पर बहुत सारे और ऑप्शन भी मिल जाते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप डायरेक्ट हिंदी भी लिख सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल चलिए हम लिखते हैं आप का क्या नाम है। तो देखिए आप ऐसे भी हिंदी में लिख सकते हैं। वहीं आपको तीसरा ऑप्शन मिल जाता है, आपको यहीं पर क्लिक करना है। अब आपको इस थर्ड ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल अपनी हैंडराइटिंग में लिख सकते हैं और वो अपने आप कन्वर्ट हो जाता है आपके टेक्स्ट में। जैसे कि हम यहाँ लिखते हैं आप। तो देखिए यहाँ पर ऊपर टेक्स्ट में आप आ चुका है। अब यहाँ पर आप कुछ और भी लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप का देखिए इस तरीके से आप हिंदी में आसानी से टाइपिंग कर पाएंगे। और आप अगर इंग्लिश में लिखना चाहते हैं तो फिर आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है, ABC ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप फिर से अपना फॉर एग्जांपल यहाँ पर लिखना है व्हाट इज़ योर नेम, व्हाट इज़ योर नेम। तो देखिए यहाँ पर फिर से वो इंग्लिश वाला कीबोर्ड आपका आ चुका है। तो यहाँ पर आपको दोनों ऑप्शन मिलते हैं, हिंदी भी और इंग्लिश भी। आप जिसमें चाहे उसमें अपने जो टेक्स्ट है, अपनी जो टाइपिंग है वो कर सकते हैं। तो ये था आसान सा तरीका जिससे आप अपने मोबाइल फ़ोन में हिंदी में टाइपिंग कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि आने वाली ज़रूरी वीडियोज़ भी आप तक पहुँच सकें सबसे पहले।